يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ توبہ کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا انما یعمر مساجد اللہ، کہ اللہ کی مسجدوں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، ولم یخش الا اللہ، اور زندگی میں اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتے۔ فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین، امید ہے، یقین ہے کہ یقیناً یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ آیت کے ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں اللہ رب العالمین نے مسجدیں بنانے والے، مسجدیں آباد کرنے والے، مسجدوں کی ذمہ داری سنبھالنے والے، مسجدوں میں تعاون کرنے والے، مسجد سے جڑے رہنے والے لوگوں کے ایمان کی گواہی دی ہے کہ مومن ہے یہ شخص جس کی دلچسپی مسجد سے ہو۔ حضرات، اسلامی ریاست میں اور مسلم معاشرے کی تعمیرات میں سب سے اہم عمارت مسجد کی ہے، اور اس کی فضیلت کے لیے بس اتنا کہنا کافی ہے، اتنا جاننا کافی ہے کہ یہ مسجد اللہ کا گھر ہے۔ روئے زمین کا سب سے مبارک اور محبوب جگہ ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احب البلاد الی اللہ اسواقها وابغض احب البلاد الی اللہ مساجدها وابغض البلاد الی اللہ اسواقها، کہ روئے زمین پر جہاں اللہ رب العالمین کی مسجد ہے، اللہ رب العالمین کا گھر ہے، جہاں انسان اپنی پیشانی کو اللہ رب العالمین کے سامنے جھکاتا ہے، سجدہ کرتا ہے، اللہ رب العالمین کی نظروں میں وہ جگہ سب سے محبوب ہے۔ وَأَبْغَضُ الْبِلَادِ إِلَى اللَّهِ، اور اللہ رب العالمین کی نظروں میں سب سے زیادہ مبغوض اور ناپسندیدہ جگہ اگر کوئی ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ بازار ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو جگہ اللہ رب العالمین کی پیاری ہے اس سے ہمارا تعلق کتنا ہے، اور جو جگہ اللہ رب العالمین کی نظروں میں مبغوض ہے اس سے ہمارا تعلق کتنا ہے۔ حضرات، مسجد یہ مرکز انوار ہے، یہاں سے روشنی پھیلتی ہے، یہاں سے پورے محلے میں، پورے علاقے میں، پورے شہر میں، پورے ملک میں یہاں سے نور پھیلتا ہے، یہاں سے توحید کا نور پھیلتا ہے، یہاں سے امن و امان کا نور پھیلتا ہے،
यहाँ से सच्चाई का नूर फैलता है, यहाँ से यकीन का नूर फैलता है, यहाँ से तवक्कुल का नूर फैलता है, यहाँ से तकवा का नूर फैलता है। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को इस मस्जिद के हवाले से बड़ी बड़ी और अहम अहम बशारतें सुनाई। अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बशरिल मशाइन फि ज़ुलम इलल मसाजिद बिन नूर ताम में यौमल क़ियामा, अंधेरों में मस्जिद की तरफ चलकर जाने वालों को क़यामत के दिन मुकम्मल नूर की खुशखबरी सुना दो। अंधेरा है पर बंदा मस्जिद की तरफ जा रहा है, तारीखियां हैं उसके कदम मस्जिद की तरफ बढ़ रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के दिन जब काफिर और मुनाफिक हश्र की तारीकियों में भटक रहे होंगे, ये मुसलमान, ये ईमान वाला वो मोमिन जो नमाज इशा के लिए, नमाज फज्र के लिए अंधेरों में चलकर, तारीकियों में चलकर अल्लाह के घर में जाकर इशा की नमाज अदा की, फजर की नमाज अदा की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये अंधेरे में चलना अल्लाह की निगाह में ऐसा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस अंधेरे को रोशनी में तब्दील करके उस बंदे को कयामत के दिन अता फरमाएगा जो बंदा हश्र के मैदान में वहाँ की तारीकियों और वहाँ के अंधेरों से महफूज रखेगा रहेगा। कितनी बड़ी बशारत है मेरे भाई। मजीद फजीलत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन गदा इलल मस्जिद औ राहा अअदल्लाहु लहू फिल जन्नति नुज़ुलन कुल्लमा गदा औ राहा, कि जब कोई बंदा सुबह और शाम मस्जिद की तरफ जाता है, जितनी बार जाता है दिन और रात में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे के लिए उतनी मर्तबा जन्नत में मेहमानी तैयार करता। अल्लाहु अकबर कबीरा, क्या बशारत है। जन्नतुल फिरदौस में मेजबान अल्लाह रब्बुल आलमीन है, मेहमान इंसान है और दस्तरखान जन्नत की नेमतें हैं। और जन्नत की नेमतें मेरे भाइयों ऐसी है हम और आप सोच भी नहीं सकते। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, माला आइनुन रात, न किसी आंख ने देखा है, वला उज़ुनुन समियात, न किसी कानों ने सुना है, वला खतर अला क़ल्बि बशरिन, और न ही किसी इंसान के दिल में उसका ख्याल आया होगा। कहा ऐसी नेमतों से जब जब एक मुसलमान, जब जब एक मोमिन मस्जिद के अंदर जाता है नमाज के लिए, अजकार के लिए, तिलावत कुरान के लिए, तस्बीहात के लिए, जब जब जाता है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए जन्नत के अंदर मेहमानी तैयार करता है। एक आदमी कम से कम 5 मर्तबा दिन और रात में तो एक मोमिन आता है। जरा सा जाके हिसाब लगा लीजिएगा, पूरी जिंदगी में अगर इंसान 5 वक्त का नमाजी बन जाए, कितनी मेजबानी, कितनी मेहमानी हमारी और आपकी होगी, हम और आप सोच भी नहीं सकते। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, उकबा बिन आमिर रजी अल्लाह हदीस के रावी है, कहते हैं कि हम असहाब सुफा बैठे हुए थे मस्जिद नबवी में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। आने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में का कोई इंसान ऐसा है जो मदीने के बाजार में जाए और मदीने के बाजार में जाने के बाद वहाँ से उम्दा, नफीस, अच्छी 2 ऊँटनियाँ लेकर आए फ्री में, बगैर किसी गुनाह के, बगैर किसी कता ताल्लुकी के। सहाबा ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन नहीं चाहेगा, हर शख्स चाहेगा कि मैं बाजार में जाऊं जो 2 ऊँटनियाँ मुझे उम्दा और अच्छी नफीस फ्री में मिल जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, फिर ऐसा करो, अगर 2 ऊँटनियाँ चाहिए मस्जिद में चले जाया करो, मस्जिद में जाने के बाद कुरान की 2 आयतें खुद पढ़ लिया करो या कुरान की 2 आयत किसी दूसरे को सिखा दिया करो, तुम्हारे लिए 2 ऊँटनियों से बेहतर है ये कि तुम मस्जिद में जाकर कुरान की 2 आयतें खुद पढ़ लो या किसी दूसरे को पढ़ा दो।
तीन आयत पढ़ लो तुम्हारे लिए तीन ऊँटनियों से बेहतर है, चार आयत पढ़ लो तुम्हारे लिए चार ऊँटनियों से बेहतर है। जितनी आयतें होंगी अल्लाह रब्बुल आलमीन समझो तुम्हें उतनी ही उम्दा और नफीस किस्म की ऊँटनी अदा करे। यह सब बशारत है, यह सब खुशखबरी है उस मोमिन के लिए, उस ईमान वाले के लिए जिसका ताल्लुक मस्जिद से जुड़ा हुआ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब इंसान मस्जिद में आता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने उस बंदे से इतना खुश होता है जैसा गुमशुदा आदमी के घर वापस आने पर घर वाले खुश होते हैं। इब्ने माजा की रिवायत है, कोई इंसान लंबे समय से घर से बाहर है या खोया हुआ है काफ़ी दिनों से और कई सालों के बाद घर वालों को वो मिले, उस वक्त कितनी खुशी होती है हमारे और आपके दिलों में। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इससे भी ज़्यादा खुश होता है उस वक्त जब एक मोमिन बंदा मस्जिद में अपने कदम को बढ़ाते हुए मस्जिद में आकर अल्लाह की इबादत करता है। और यही नहीं मेरे भाइयों, याद रखिए जब जब हम मस्जिद में आते हैं हमारे कदम जब जब मस्जिद की तरफ बढ़ते हैं, आने और जाने वाले जो कदम हमारे उठते हैं ये कदम इतने मुबारक हैं, इतने बाइस खैर बरकत का है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनिए, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब कोई बंदा वुजू करके अल्लाह के घरों में से किसी घरों के अंदर जाता है और वहां जाने के बाद अल्लाह के फराइज को अदा करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके एक कदम उठाने पे एक सवाब देता है और दूसरे कदम उठाने पर उसके एक गलतियों को माफ करता है, उसके दरजात को बुलंद फरमाता है। अल्लाहु अकबर कबीर। इसीलिए हदीस के अंदर है कि जो इंसान जितने दूर से आता है उसको उतना ही सवाब मिलता है, उतनी ही फजीलत मिलती है, क्योंकि जो जो कदम उठता है एक कदम पे खता माफ होती है, दूसरे कदम पे एक दरजात बुलंद होते हैं। और अबू दाऊद शरीफ की हदीस, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सलासतुन कुल्लुहुम ज़ामिनु अलल्लाह, के तीन अफराद ऐसे हैं जिसकी हिफाजत अल्लाह रब्बुल आलमीन करता है, जो अल्लाह की हिफाजत में होता है, जिसका ज़ामिन अल्लाह रब्बुल आलमीन होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रजुलुन राहा इलल मस्जिद, जो इंसान मस्जिद की तरफ जाता है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको जन्नत की जमानत देता है और जब घर वापस आता है वो बंदा ए मोमिन अजर व सवाब का पिटारा लेकर वापस आता है। और कैसी कैसी बशारतें, कैसी कैसी खुशखबरियां हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस घरों के हवाले से सुनाया है मेरे भाइयों। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कल हश्र के मैदान में जब सूरज सरों पे होगा, मखलूक साये के लिए तरस रही होगी, जिन खुश नसीब लोगों को उस वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन का खास साया नसीब होगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं रजुलुन कल्बुहु मुअल्लकुन फिल मस्जिद, वो नौजवान जिसका दिल मस्जिद से लगा हुआ हो, वो नौजवान जिसका दिल मस्जिद से अटका हुआ हो। दिल मस्जिद से लगने का क्या मतलब है मेरे भाइयों? कहा जिसको मस्जिद से वालेहाना मोहब्बत हो, दिलचस्पी हो, मस्जिद के हर काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता हो, मस्जिद की पाक और सफाई का ख्याल रखता हो, घर पे है, दुकान पे है, दिल मस्जिद में लगा हुआ है, अजान का मुंतजिर है, अजान का इंतजार कर रहा है, जब भी वक्त मिलता है मस्जिद में आता है, मस्जिद में आकर नमाज पढ़ता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिस इंसान के दिल की ये कैफियत होगी, जिस इंसान की ये सिफत होगी, ये कैफियत ये सिफत ऐसी है कि इसके बदले में अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे इंसान को कल हश्र के मैदान में अपने अर्श का साया भी अता फरमाएगा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक से हौज कौसर का पानी भी पिलाएगा। अल्लाह हम सबको इन्हीं में से बना दे। ये तो रही मेरे भाइयों
फजीलत की बातें, मस्जिद के मकाम व मर्तबा की बातें, मस्जिद की शान व शौकत की बातें। इसके अलावा किताब व सुन्नत में मस्जिद के ताल्लुक से कई सारे अहकामात हैं मेरे भाइयों, कई सारे मसाइल हैं। आज मस्जिदों की तकद्दस का, मस्जिदों के एहतराम का जनाजा निकला हुआ है। ये मसाजिद शाइरुल्लाह है, अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है, और इसके बारे में कुरान कहता है कि शाइरुल्लाह की, अल्लाह की निशानी की वही एहतराम करता है, वही इसकी ताज़ीम करता है। वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फइन्नहा मिन तक़्वल क़ुलूब, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की शाइर की वही ताज़ीम करता है जिसके दिलों में तक़्वा हो, जो मुत्तकी हो, जो परहेजगार हो। ये मुकद्दस मकाम है, ये मोहतरम मकाम है, इसकी इज्जत करना हम और आप, हम सब की जिम्मेदारी है मेरे भाइयों। लेकिन आज इस मस्जिद के एहतराम का, तकद्दस का जनाजा निकला हुआ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से जो ताकीद की है, जो रहनुमाई फरमाई है मेरे भाइयों, मस्जिद के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये मस्जिद है, ये अल्लाह का घर है, इसको पाक और साफ रखो, इसकी पाकी सफाई का, तहारत का ख्याल रखो। अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला बयान फरमाती हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया कि हम अपने मोहल्लों में मस्जिद बनाएं, और सिर्फ मस्जिद ना बनाएं, मस्जिद की पाकी और सफाई का ख्याल भी रखें, उसकी तहारत का ख्याल भी रखें, और उसको मुअत्तर रखें, उसमें खुशबू का इस्तेमाल हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। और उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु का तो ये मामूल था मेरे भाइयों, हर जुमे को वो मस्जिद के अंदर ऊद की लकड़ियां सुलगाया करते थे खुशबू के लिए, कि ये मस्जिद की सफाई का ख्याल हो, मस्जिद मुअत्तर हो, खुशबू का इस्तेमाल हो। क्योंकि यहाँ सिर्फ इंसान ही नहीं, हमसे और आपसे ज़्यादा अल्लाह की नूरानी मखलूक फरिश्ते की हाजिरी होती है, यहाँ हर वक्त फरिश्ते मौजूद रहते हैं। इसीलिए कहा इसकी पाकी सफाई का ख्याल रखो, इसके अंदर खुशबू का इस्तेमाल करो, मुअत्तर करो, ताकि जब फरिश्ते की हाजिरी हो तो उन्हें किसी तरह की कोई तकलीफ ना हो। तो ये तो पहला अदब, पहला हुक्म है मस्जिद का। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद के बारे में कहा कि ये अल्लाह का घर है, इसके अंदर ज़र्रा बराबर भी शोर शराबा नहीं होना चाहिए, इसके अंदर ज़र्रा बराबर भी आवाज़ बुलंद नहीं होना चाहिए। लेकिन इस बारे में क्या हाल है हमारा मेरे भाइयों, अल्लाहु अकबर कबीरा, इंसान शोर शराबे की जगह को छोड़कर मस्जिद में सुकून की जगह पे आता है, और मस्जिद के अंदर दाखिल होते ही दुआ पढ़ता है नहीं पढ़ता है मालूम नहीं, बातें वहीं तो शुरू हो जाती है। अल्लाह का घर है ना, वुजू खाने में बैठे हैं, नल खुला हुआ है, बकवास जारी है, फजूलियात जारी है, हंसी मजाक जारी है, जो बातें इंसान घर के अंदर नहीं करता, दोस्तों में नहीं करता, ना जाने कब से कहाँ बंद था, कहाँ कैद था। अल्लाह के घर में आने के बाद सुकून से बैठना चाहिए, अल्लाह का जिक्र करना चाहिए, यहाँ आके बकवास शुरू हो जाती है, फजूलियात शुरू हो जाते हैं, हंसी मजाक शुरू हो जाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का क्या मामूल था, आपने सुना होगा, बुखारी शरीफ की रिवायत है, साहिब बिन यजीद रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि मैं मस्जिद नबी में था, मुझे पीछे से एक आदमी ने कंकरी मारी, मेरे पीठ पे आके कंकरी लगी, मैंने पीछे मुड़ के देखा, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु हैं, उन्होंने मुझे बुलाया, इधर आओ। साहिब बिन यजीद गए, कहा देखो वो किनारे में दो लड़का बात कर रहा है ना, दो आदमी, दोनों को पकड़ के मेरे पास लाओ, दोनों को बुला कर यहाँ लाया गया। कहा भाई कहाँ से आए हो, कहा ताइफ से आया हूँ। ताइफ से आए हो, अगर तुम इस शहर के रहने वाले होते, तुम ताइफ के हो, हम में से किसी के मेहमान हो, इसलिए तुम्हारा एहतराम कर रहा हूँ, अगर तुम इस शहर के होते, मदीना के रहने वाले होते, तुम्हारी खबर लेता अभी। यह हाल था सहाबा-ए-किराम का। अल्लाह का घर है, कुछ तो एहसास होना चाहिए,
कुछ तो डर होना चाहिए। हम जो आए वो बकने लगे, जरूरी बात है बिल्कुल कीजिए, कोई मना नहीं करता है, मसले मसाइल की बात है मालूम कीजिए, लेकिन उस वक्त भी इसके तकद्दुस का ख्याल होना चाहिए, इसके एहतराम का ख्याल होना चाहिए कि अल्लाह का घर है, किसी इंसान का घर नहीं है, ये कोई मामूली घर नहीं है। और मेरे भाइयों, मस्जिद के ताल्लुक से आज जो लापरवाही देखी जा रही है उसमें एक लापरवाही ये भी है हमारी और आपकी, लिबास, जो लिबास जैसा लिबास चलो, मस्जिद में सब चलेगा, पार्टी में कोई ख़ास लिबास ही चलेगा, महीनों पहले सिलाया हुआ लिबास ही चलेगा, और अल्लाह के घर में सब चलेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, या बनी आदम खुदू ज़ीनतकुम इंदा कुल्ली मस्जिद, जब भी मस्जिद जाओ जीनत इख्तियार करो। मुफस्सरीन किराम ने लिखा है जीनत से मुराद यहाँ खुशबू भी है, जीनत से मुराद ये भी है कि इंसान जब भी मस्जिद में आए मिसवाक कर लिया करे, अच्छे कपड़े का इस्तेमाल करके आए, जिस्म ढका हुआ हो, उठने बैठने में आराम हो, उठ रहे हैं तो टी शर्ट कुछ टाइट खींच रहे हैं, बैठ रहे हैं तो खींच रहे हैं, ना उठने में बन रहा है ना बैठने में बन रहा है, बैठे पीछे सब कुछ दिख रहा, पीछे वाले की नमाज खराब हो रही है, आपकी भी नमाज खराब हो रही है, पीछे वाले की भी आप नमाज खराब कर रहे हैं। कहा खुजू ज़ीनतकुम इंदा कुल्ले मस्जिद, ये तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन की दरगाह में हाजिर हो, अल्लाह के दरबार में हाजिर हो, किसी इंसान के सामने नहीं हो, जब किसी बड़े इंसान के सामने जाते हो उम्दा किस्म का लिबास इस्तेमाल करके जाते हो, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास सब चलेगा। कहा नहीं, ऐसा लिबास पहन कर आओ जो जिस्म को ढाके हुए हो, ढीला ढाला हो, नमाज पढ़ने में आराम हो, तकलीफ ना हो, और इसी तरह कोई ऐसी चीज लिखी हुई ना हो कि आपके पीछे अगर कोई नमाज पढ़ रहा है उसकी नमाज खराब हो जाए। है ना आज हमारा हाल, कैसी कैसी इबारतें लिखी होती है, कैसी कैसी चीजें बनी होती है, और सब पहनकर आ जाते हैं। याद रखिए, हर वो लिबास जिसको देखने के बाद इंसान की नमाज में खलल हो, इंसान का ध्यान भटके, हर ऐसा लिबास पहनकर मस्जिद में आना ममनू है, हर ऐसा लिबास पहनकर नमाज पढ़ना ममनू है। इसलिए ध्यान दीजिए इसका, खास तौर पे जब भी मस्जिद के अंदर आए ऐसा लिबास हो कि खुद आपको अच्छा लगे, दूसरों को अच्छा लगे, और नमाज पढ़ने में आपको कोई तकलीफ ना हो। इसी तरह मेरे भाइयों, आज हमारी नमाज के अंदर से खुशू और खुजू को खत्म करने का सबसे बड़ा आला जो है, उसमें से एक आला है मोबाइल। कौन सी ऐसी नमाज है जिसमें दो चार लोगों की घंटी ना बजती हो, बता दीजिए आप, कोई सी ऐसी नमाज आपको नहीं दिखेगी, कभी इधर बज रहा कभी उधर बज रहा। अब कुछ बेचारे तो बंद कर लेते हैं जिनको समझ है, अब कुछ बेचारे ऐसे हैं घंटियां बज रही है नमाज पढ़ रहे हैं, अब नमाज की स्पीड 100 की कर दी, घंटियां बंद नहीं करेंगे, नमाज की स्पीड बढ़ा दी। नहीं मेरे भाइयों, ये मसला है आपने पहले भी सुना होगा, याद दहानी के लिए, आपकी भी नमाज में खलल पड़ेगा, जितने नमाजी मस्जिद के अंदर है सबकी नमाजों में खलल पड़ेगा, सबके खुशू और खुजू में कमी आएगी, इसका जिम्मेदार कौन होगा? आप होंगे, जिसका मोबाइल बज रहा है वो होगा, मस्जिद में आए और शो इतनी जोर जोर से कारोबार की बात है, कहा ये अल्लाह का घर है, बद्दुआ करना मना किया है इस्लाम ने कि किसी को बद्दुआ ना दो, लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया जब तुम किसी को देखो कि कारोबार की बात कर रहा है, खरीदो फरोख्त की बात कर रहा है, तुम बद्दुआ करो, ला अरबहल्लाहु अलैक, अल्लाह बरकत ना दे तेरे कारोबार में। कहा बद्दुआ दे सकते हो इस वक्त, जो इस्लाम आम हालात में बद्दुआ करने से मना किया है, इस मस्जिद के तकद्दुस का, इसका एहतराम का ख्याल इतना रखा गया है, कहा अगर कोई खरीदो फरोख्त की बात कर रहा है, कारोबार की बात कर रहा है, तुम कह दो अल्लाह तेरे कारोबार में बरकत न दे। कोई गुमशुदा चीजों की ऐलान कर रहा है, कहो अल्लाह वो चीज तुझ पर लौटाए नहीं। तो यह सब क्या है? ये सब मस्जिदों का एहतराम है, ये सब मस्जिदों का तकद्दुस है, जिसका पासो लिहाज इस्लाम ने इतना रखा है, शरीयत ने इतना रखा है, मेरे भाई उसके मानने वालों को भी उसका पासो लिहाज रखना पड़ेगा। इसी तरह बस आखिरी बात है, नमाज के बीच में, नमाज के दरमियान जब जमात हो रही हो, जब जमात हो रही हो, इमाम के पीछे आप नमाज पढ़ रहे हैं, बारहा ये देखा गया है, बारहा ये सुना गया है, पीछे से बहुत सारे लोगों की आवाज़ आती रहती है, कोई सूरह फातिहा की आवाज़ आ रही है,
सूरह फातिहा पढ़ सकता है, इमाम के पीछे मना नहीं है, लेकिन दिल में बस आपके होंठ हिलने चाहिए, आपकी आवाज बाहर नहीं आनी चाहिए। कोई अल्लाहु अकबर जोर से कह रहा है, कोई समी अल्लाहु लिमन हमीदा जोर से कह रहा है, कोई तशहुद सुना रहा है, ये हाल है मेरे भाइयों, नहीं। ऐसा करने से यकीनन आपके दाएं बाएं नमाज पढ़ने वालों में भी खलल होता। पूछिएगा कभी आप इससे, जो आपके दाएं बाएं नमाज पढ़ रहे हैं, आप जोर से पढ़ रहे हैं, आपके जोर से पढ़ने से इमाम की भी नमाज में खलल, इमाम खुजू में खत्म, इसका जिम्मेदार कौन होगा? आप होंगे। इमाम को खलल होगा, उसका ध्यान भटकेगा, नमाज में खराबी आएगी, गुनाह का जिम्मेदार कौन होगा? इसलिए अगर आप इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं, इस बात का ध्यान दीजिए, आप पढ़िए लेकिन आपकी आवाज बाहर नहीं आनी चाहिए, आपके बस होंठ हिलने चाहिए, दुआएं पढ़िए, जो भी पढ़ना है पढ़िए, बस इतनी जोर से ना हो कि ना इमाम को खलल हो, ना आपके दाएं बाएं पढ़ने वाले लोगों की नमाज में खलल हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, अल्लाह ताला हम सब की सलाह फरमाए, हम सब को नेक आमाल की तौफीक अता फरमाए, जब तक जिंदा रखे इस्लाम पर जिंदा रखे, जब हमारा खात्मा हो ईमान बिल खैर पे हो। वमा अलैना।